A very good morning to one and all. Welcome to your TSN English class, students. Today we'll start the second part of our chapter, Chapter 2, Lost Spring, from your book Flamingo. So before I'll start this chapter, second part, I would like to tell you about the previous theme of the chapter. The theme of the chapter is basically the lost childhood or lost spring, where due to some circumstances like poverty or child labor, how small children, they lost their childhood due to these circumstances, and they are not these circumstances are not created by them, they are by birth. So when they these children were born in the families, those who are not financially secured, then they have to work hard to earn their daily you can say that for two time meal for this. So here the authoress of the chapter, Annie Chung, she met a boy in her neighborhood whose name is Sahib Alam. So she talked to that boy often, and after that, after few months of knowing him, she asked his name, and she is quite familiar with those street children. And after that, on one day, she asked to one of the boys that why you are not wearing slippers, and then that boy replied him, and the reply was like that my mother did not bring them down from the shelf. So let's read the chapter today with this from this paragraph here. Even if she did, he will throw them off, adds another, who is wearing shoes that do not match. When I comment on if he shuffles his feet and says nothing, I want shoes, says a third boy who has never owned a pair of his all his life. Traveling across the country, I have seen children walking barefoot in cities, on village roads. It is not lack of money, but a tradition to stay barefoot is one explanation. I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. So here, students, जब ऑथरस जो हैं वो एक क्वेश्चन करती हैं एक बच्चे से कि वाई आंट यू वेयरिंग स्लीपर्स, तो बच्चा आंसर देता है कि मेरी मदर ने शेल्फ से वो स्लीपर्स नहीं उतारे थे. इवन इफ़ शी डिड ही विल थ्रो दैम ऑफ, तो दूसरा बच्चा आंसर करता है, और अगर तुम्हारी मदर तुम्हें वहाँ से शेल्फ से तुम्हारे लिए कुछ स्लीपर्स चप्पल्स कुछ उतार भी देती तो उसे फेंक दिया जाता. हु इज़ वेयरिंग शूज़ दैट डू नॉट मैच, वो कह रहा है हम जो है मैचिंग के ही शूज़ पहनते हैं, और हमारे अगर अटायर से शूज़ जो है वो मैच नहीं करते देन हम नहीं पहनते. व्हेन आई कमेंट ऑन इट ही शफल्स हिज फीट, और जैसे ही ऑथर्स उनको कमेंट करने जाती हैं वो अपने फीट को शफल कर लेता है. एंड से नथिंग, और कहता है आई वॉन्ट शूज़, मुझे शूज़ चाहिए. सेज अ थर्ड बॉय हु हैज़ नेवर ओन अ पेयर ऑल हिज लाइफ, ऐसा एक तीसरा बॉय कहता है कि मुझे जो है शूज़ चाहिए क्योंकि मैं पूरी लाइफ, उसे वो जानता था कि वो पूरी लाइफ भी अगर कमा ले तो भी वो एक पेयर ऑफ शूज़ को अफोर्ड नहीं कर सकता. ट्रैवलिंग अक्रॉस द कंट्री आई हैव सीन चिल्ड्रन वॉकिंग बेयरफुट, अब ऑथरेस एनी जंग कह रही है कि अगर मैंने जो पूरी कंट्री है वो ट्रैवल करते हुए ये देखा कि किस तरह जो बच्चे हैं वो बिना कुछ पैरों में पहने बेयरफुट ही एक जगह से दूसरी जगह वॉक करते रहते हैं, इन सिटीज और इन विलेज रोड. सो नॉट इन अर्बन बट इन रूरल एरियाज ऑल्सो. इट इज़ नॉट लैक ऑफ मनी बट अ ट्रेडिशन टू स्टे बेयरफुट इज़ वन एक्सप्लेनेशन. तो एक और बच्चा कहता है कि ये बेयरफुट रहना हमारा, आप क्या सोचते हो हमारे पास पैसे नहीं है, वी हैव मनी बट इट्स आर ट्रेडिशन, हमारे यहाँ ट्रेडिशन है. आई वंडर इफ दिस ओनली एन एक्सक्यूज टू एक्सप्लेन अ परपेचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी. एंड देन आफ्टर इट जो ऑथर है एनी, वो एनी जो है वो थोड़ा सा सरप्राइज हो जाती हैं दैट इज दिस
एन एक्सक्यूज, ये क्या ये एक एक्सक्यूज है कि अपनी पॉवर्टी को किस तरह परपेचुअली मीन्स कंटिन्यूइंग विदाउट एनी इंटरप्रिटेशन, तो किस तरह वो अपनी पॉवर्टी को छुपा रहा है, हाइड कर रहा है, या वो पूरी तरह क्लियर नहीं बता रहा है. आई रिमेंबर अ स्टोरी, अ मैन फ्रॉम उड़ीपी वंस टोल्ड मी एज अ यंग बॉय ही वुड गो टू स्कूल पास्ट एन ओल्ड टेम्पल वेयर हिज फादर वॉज अ प्रीस्ट. ही वुड स्टॉप ब्रीफली एट द टेम्पल एंड प्रे फॉर अ पेयर ऑफ शूज. 30 years later, I visited his town and temple, which was now drawn in an air of. Move on to next page, desolation. So here, what was here in this paragraph that I remember a story a man from Udupi once told me. So यहाँ पे वो कह रहा है कि उन्होंने एक story सुननी है जो कि एक Udupi man की है. As a young boy, he would go to school past an old temple. जब वो young था तब वो अपने ही पड़ोस के temple में, neighborhood में एक school जाया करता था, where his father was a priest. जहाँ पे उसके father जो हैं एक priest या पुजारी थे. He would stop briefly at the temple and prayer for pair of shoes. वो बच्चा वहीं रुकता था और उस temple के वहाँ वो एक pair of shoes के लिए pray करता था God से. 30 years later, I visited his town and temple. और 30 साल बाद जब वो उसके town और temple पे गए, which was now drawn in an air of desolation, जो कि अब जो town है वो there's a like sadness caused by loss of loneliness. In the backyard where lived new priest, there were red and white plastic chairs. और backyard में एक नया priest बैठा था जो कि red and white plastic chairs पे बैठा था. A young boy dressed in a grey uniform, wearing socks, shoes, arrived painting and threw his school bag on a folding bed. और एक young boy जो है वो बहुत अच्छे से ड्रेसअप हुआ हुआ है स्कूल यूनिफॉर्म में, इन ग्रे यूनिफॉर्म, उसने सॉक्स पहन रखे हैं एंड शूज, अराइव्ड पेंटिंग एंड थ्रू हिज स्कूल बैग ऑन अ फोल्डिंग बैग. और इतने में ही एक पेंटिंग होती है एंड वो अपना स्कूल बैग जो है वो फोल्डिंग बेड पे फेंक देता है. लुकिंग एट द बॉय आई रिमेंबर द प्रेयर अनदर बॉय हैड मेड टू द गॉडेस व्हेन ही हैड फाइनली गॉट अ पेयर ऑफ शूज. और ये सब देख के उन्हें दूसरा बच्चा याद आता है जो कि गॉडेस से, देवी से प्रार्थना करता है दैट बहुत ही अच्छा हुआ दैट ही इज़ फाइनली हैविंग अ पेयर ऑफ शूज, लेट मी नेवर लूज देम. द गॉडेस हैड ग्रांटेड हिज प्रेयर. यंग बॉय लाइक द सन ऑफ द प्रीस्ट नाउ वोर शूज, बट मैनी अदर्स लाइक रैग पिकर्स इन माई नेबरहुड रिमेन शूलेस. सो हियर वॉट हैपन्स स्टूडेंट, दैट एनी स्टंग शी इज़ ट्राइंग टू एक्सप्लेन अबाउट एवरी थिंग दैट हाउ people or how children are praying for their poverty that they can remove somehow them or they can cope up with that poverty. So that is why here in this paragraph she is saying that looking at the boy I remember the prayer another boy ki. Ek boy ko dekh ke usse dusre boy ki prayer yaad aati hai, that how he prayer with the goddess for the pair of shoes or let me never lose them और मैं उन्हें कभी खो ना. द गॉडेस हैज ग्रांटेड हिज प्रेयर, गॉडेस उसकी प्रेयर सुन लेती है. यंग बॉयज लाइक सन ऑफ द प्रीस्ट नाउ वोर शूज, और वो यंग बॉय जो सन ऑफ प्रीस्ट था वो अब शूज पहनता है. बट मैनी अदर लाइक रैग पिकर्स इन माई नेबरहुड रिमेन शूलेस, और उसके नेबरहुड में बहुत सारे ऐसे रैग पिकर्स हैं जो अभी भी शूलेस हैं. थैंक यू चिल्ड्रन.